कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम कुछ बोल रहे होते हैं और अचानक से बात करते करते भूल जाते हैं कि क्या बोल रहे थे, तो दूसरे पर्सन से पूछते हैं यार कहाँ पर था मैं। तो इस बात को बोलने के लिए इंग्लिश में एक बहुत बढ़िया इडियम है, आई लॉस्ट माई ट्रेन ऑफ थॉट। मैं भूल गया क्या बात कर रहा था। फॉर इंस्टेंस, मैं क्या बात कर रहा था भूल गया जब आपने मुझे बीच में टोका। आई लॉस्ट माई ट्रेन ऑफ थॉट व्हेन यू इंटरप्टेड मी। दरवाजे पर दस्तक ने मुझे मैं क्या बोल रहा था भुला दिया। Knocking at the door made me lose my train of thought. Wait, I lost my train of thought. What was I saying? I think you just lost his train of thought. I lost my train of thought. Now this sentence for you to frame. कभी कभी मैं बात करते करते भूल जाता हूँ। Hope you like this video. Follow.